वाइब्रेट कर सकता है। तो कैपेसिटर को सही से लगाने के लिए यहाँ पर वायर के बारे में अच्छे से जानना पड़ेगा, तो वायर को चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले कैसे चेक करना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आपको एक सीरीज बोर्ड चाहिए। यहाँ पर मैं आपको दो तरीका बताऊँगा। एक सीरीज बोर्ड से आप चेक कर सकते हो, दूसरा हमारा मल्टीमीटर से आप चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले सीरीज बोर्ड सभी के घर में होते हैं, अगर नहीं है तो आप बना सकते हो। और सीरीज बोर्ड को कैसे बनाते हैं उसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बना रखा हूँ, उसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले उसको देख लीजिए। और सीरीज बोर्ड बनाने के बाद सीरीज बोर्ड में हमारा जो